रीजन नहीं। क्या है? गैस हो गई है, पाद नहीं आ रहे। मेरा पिछवाड़ा सहला दे तभी मुझे पाद आ रहे। ऐसे ऐसे मानना। बस यही बचे थे जिंदगी देखने के लिए। शादी के बाद तुम्हारे पिछवाड़ों पे और मारना पड़ेगा तुम्हारे पास निकालने के लिए। नीचे वाले पे भी मारना तभी तो आएगा। दोनों बजाने पड़ेंगे। हाँ आजा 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 तुझको पुकारे तेरे। अरे यार मेरे मुंह पे करना तुमको। जैसी बीवी पागे में धन हो गया। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो दोस्तों, आज रंजना पे करने वाले हैं एक मस्त वाला फनी प्रैंक, जो कि फाट से भी रिलेटेड होने वाला है और स्लैपिंग से भी रिलेटेड होने वाला है। ठीक है ना फ्रेंड्स, तो वीडियो को फुल वॉच जरूर करना और मिलते हैं आपसे वीडियो के एंड में। तभी मजा आएगा जब तक वीडियो को फुल वॉच नहीं करोगे। ठीक है, लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्या कर रहा है यार तू? मजाक है क्या? मार रहे हो तुम मुझे? नहीं मार रहे हो? मुझे वैसी नींद नहीं आ रही है, मैं परेशान करने आ गई। राटे बेच के खुद को सो रही है। पति की कोई चिंता है? नहीं है? एक तो राजमा खिला देती है, फिर रीजन नहीं। क्या है? मुझे नींद नहीं आ रही है। क्यों? गैस हो गई है, पाद नहीं आ रहे हैं। तो दवा खा लो ना। खा ली मैंने दवा। टहल लो थोड़ा। तो मालूम है ना मुझे कैसे पाद आते हैं। जब तक मैं तुझसे सहलवा ना लूं, या तो मेरा पेट सहला दे या मेरा पिछवाड़ा सहला दे, तभी मुझे पाद आते हैं। ये क्या बात करता है यार? आधी रात बहुत परेशान करते हो। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। ऐसे ऐसे मानना। अरे यार तुम्हारे पिछवाड़े में मानना भी पड़ेगा यार। तुम बहुत परेशान करते हो आधी रात में। मारो ना यार। बस यही बचे थे जिंदगी देखने के लिए। शादी के बाद तुम्हारे पिछवाड़ों पे और मारना पड़ेगा तुम्हारे पास निकालने के लिए। बीच बीच में सहला भी, ऐसे कौन करवाता फिर है? मार भी। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? तुम्हारा हाथ नहीं है, अपने हाथ से नहीं मार सकते हो? कर दो ना, मेरे को सोना भी है। वाह बेटे, हमारी नींद खराब कर लो, खुद सो लो, हमसे सहलवा लो पात निकलवाने के लिए। ना नीचे वाले पे भी मारना तभी तो आएगा। ऊपर वाले पे, नीचे वाले पे, ऐसे दोनों बजाने पड़ेंगे। हाँ। ये चाहिए तुम्हारे, दोनों बजाओ पिछवाड़े। आजा आजा, मुझे सोना है, आजा। नहीं आ रहा पता ना। है बचपन में ऐसे आप मेरे को पॉटी नहीं आती थी था, तो मैं ना पॉटी में बैठ के ना ऐसे गाना गाता था। आजा तुझको पुकारे मेरे गीत रे, ऐसे गा दो मुझे आ जाएगा तो पास। तुम ही गा लो ना, आ जाएगा। नहीं, बचपन में मेरी आवाज सुरीली थी, अब नहीं, अब मर्दाना है ना। अरे वो बच्चे की आवाज थी, मुझे सुरीली आवाज सुन के पाद आएगा। तुम बोलो। आजा तुझको पुकारे मेरा गीत रे। शाबाश। नीचे वाला भी क्यों नहीं मारती हाँ हो? हाँ हाँ करूँगी। आजा तुझको पुकारे मेरा गीत रे। अरे यार मेरे मुंह पे करना तुमको। हाँ। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। 10% तो निकल गया। अब ऐसे ही कर दो। मैं अब निकल ही है ना।
10% निकला है, गैस तो बहुत बड़ी हुई है ना। अबे साले चला जा। अब 90% तो अपने आप निकाल लो। सेल्फ सर्विस नाम की कोई चीज होती है कि नहीं होती है? बीवी है तो उसका मतलब ये है कि कुछ भी करवा लो, पाद निकलवा लो अपने। कर दो ना यार। और कोई गाना गाना है? आजा ओए बहार दिल है मेरा। Five minutes later. हो गई। मुझे अपने घर जाना है। सो नहीं तो आधी रात में क्या करूं फिर मैं? मेरे का पूरे के पूरे पाद निकले मेरे कोई। जब तक एक लंबा पाद नहीं आया सुरीला सा भो करके, तब तक बजाती रहे। और सहलाना भी है साथ में, बार बार नहीं कहना पड़ेगी नीचे वाला भी ये वाला भी कर। अगर तुम शादी से पहले बता देते ना नवीन कि तुमको वो तुम्हारा ये पाद निकलवाने पड़ेगा, मैं तुमसे बिल्कुल शादी नहीं करती, सही बता रही हूँ। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल। दोनों बजाने पड़ेंगे। बताओ ये कोई सिस्टम है यहाँ के? इनकी मशीन अच्छी तरह की ठोक पीट के चलती है ये मशीन, ठोक पीट के चलने वाली मशीन। ऊपर ही ऊपर ज्यादा कर रही है, नीचे वाले पे तो कम कर रही है। 4 ऊपर बजाती है तो नीचे 1 बजाती है बस। तुम्हारा वहाँ बिस्तर में घुसा जा रही है तुम्हारी मशीन, तुम्हारा पिछवाड़ा तो कैसे हाथ चलाऊं मैं? थोड़ा ऐसे हो जाओ। ये ले, हम तो भैया बिल्कुल मस्त लग रही है, कट्टा फिगर एकदम चकाचक। ये तो टट्टी है। मेरे मुंह पे पा देना तो देख लेना, जिंदगी खराब करके रख दूंगी मैं। एक दिन बच्चे थे देखने के लिए, बस आदमी का पिछवाड़ा से लाओ आधी रात में उठ करके। अरे उसको सांस तो लेने दे बे। ये तो पागल है, बम के गोले छोड़ रहे हो मेरे पर। ना, सच में जो मजा आया ना, वास्तव में तुझ जैसी बीवी पाके मैं धन हो गया। ऐसी कोई और बीवी होती ना तो भाई से बताऊं तेरी जगह कोई और लड़की होती तो भाई अब वास्तव में ये काम नहीं करती। मैंने क्या पुण्य कमाए होंगे तो तुझ जैसी बीवी मिली जो पति का पाद निकालने के लिए ऐसे सहला रही है प्यार से। सच में सोच रहा हूँ मैं कि एक सर्टिफिकेट बना के तो कहीं लगाऊंगी। नहीं, अभी 2 और आने दे, सच में तब निकल जाएगी। अभी अरे यार। 50% निकल गई है। मैं जिंदा ना बचाऊंगी, मैं नींद है, प्लीज सो जाने दो नवीन, प्लीज हाथ दे। जोड़ रही हूँ तुम्हारे। सुन तो सही। क्या है? अच्छा सो नहीं, मैं ये कह रहा हूँ अगर कभी तेरे को पाद नहीं आया, तेरे को नहीं है, मतलब तेरी मशीन खराब हो गई तो मैं भी ऐसे ही सहला दूंगा। अरे मेरी मशीन ठीक चल रही है, मेरी मशीन मत खराब करो। टोक पीट करके अपनी टोक पीट के चलाओ। सहला दे, मार देना से। हाँ, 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 बोला खाना खा दिया। तू तक दिया दही, तू ऐसे कर रही ना, दही जमा लो। तू तक दिया दही जमा। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। ए मान, तू तक दिया दही जमा लो। तू तक दिया दही जमा लो, तब निकलेगा पाद मेरा। कि पादवी के गाने सुन के बाहर आते हैं। चल करो। तू तक है, उल्टा कर दिया। तू तक दिया। तू दिया पे जी वाला। कुत्ता मत दिलाओ मुझे। अच्छा ठीक है, दही जमा लो पे जी वाला कर दी। तू तक
तूतिया नहीं जमालो तूतिया नहीं जमालो। आगे नहीं आता क्या गाना? जितना ही आता बस। हाँ नहीं आता, मुझे नहीं आता। तू तक तूतिया नहीं जमालो नहीं जमालो। बस अब नहीं करो ना मुझसे, अब मैं सोने जा रही हूँ। पागल आदमी से शादी करनी है ना। आधी रात को पानी के लिए जगा दो तो कौन सा पागल आदमी होगा। अच्छा सिल्ला दिया तूने मेरे प्यार का, अच्छा सिल्ला दिया तूने मेरे प्यार का, बीवी ने नहीं निकाला पाद यार का, पाद यार का। ये दुनिया में गाऊंगा बजा जाके एक गाना, अच्छा सिल्ला दिया तूने मेरे कटोरा भी ले जाना, 2-4 डिच्चा मिल जाएगी तुमको। पाद नहीं आ रहे हैं। कितने तो निकाल दिए तुमने यार, और कितने निकालोगे? थोड़ा बचा के भी रखो कल के लिए, थोड़ा बचा के रख लो। वो आ रहा है। पाद नहीं आ रहा, सच में रह रहा है कि पेट में दर्द आ रहा है। हा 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 हो हा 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 हा। वो गल्ले आदमी ना सोए ना सोना ना, जिंदगी खराब करके रखती है आदमी ने। हा हा हा। मम्मी अच्छा ठीक है सो जा। इस पागल से शादी करा दी मेरी मम्मी। पागल आदमी। मम्मी से तो करी, मम्मी ने चक्कर चलाया था, तूने चक्कर चलाया था मुझसे। शादी तो मम्मी ने कराई ना। तो चक्कर तूने चलाया था तभी तो मम्मी ने शादी कराई ना। चक्कर चलाया मुझसे। तो पागल आदमी से शादी होती है, मैं करती पागल आदमी से शादी। मुझे पता होता ना तो ये पादने वाला आदमी पूरे दिन पादता रहता है। तू तो रात में भी आधी जगह तू तो पादती नहीं है। अरे तो हर चीज एक लिमिटेड वे में होती है, तुम्हारा तो दुनिया का हर इंसान पादता है। और सुष्मिता सेन, करीना कपूर भी कहे ना, नहीं मैं पादती नहीं हूँ, सब पादते हैं कुन्ने में जा जाके। बात तो सही है। तो तुम्हें कुन्ने में जाके पादो ना, मेरे मुंह पे क्यों पाद रहे हो? मुझसे क्यों निकलवा रहे हो? अरे वाह यार, हीरोइनें जब पादती होंगी तो बड़ी, मतलब हीरोइनों भी पादने की वीडियो बननी चाहिए, है ना? कोने में जाओ तो एक्साइटिंग लगेंगी ना पादती हुई। मान के चलो कोई समुद्र के किनारे बिकनी पहन के दौड़ रही है, उसी टाइम पे उसको पाद आ गया तो कैसे फिसफिसा के ऐसे करके निकलता होगा पाद, है ना? भगवान, ये आदमी कितना पागल है, पता नहीं क्या क्या बातें सोचते रहते हैं। तुम्हारे दिमाग में ये तो फालतू की बातें सोचती हैं, जो आती हैं क्या? हाँ सो जा यार तू, मैं तो बैठे बैठे अपना सही कर लूंगा तो। बैठोगे तो पादा निकलेगा कैसे? क्या बिस्तर फाड़ के नीचे जाएगा क्या? बेड में छेद हो जाएंगे, बच्चे दो हमारा बेड। जब नहीं चला सकती है ना तो चुप रहे बस। हाँ ठीक है। यार अब क्या मेरे फोन की घंटी सी बजा रहे हो? कुछ नहीं, मैं कुछ एक्सपेरिमेंट सोच रहा हूँ। मेरे पिछवाड़े पे कोई सोया, एक्सपेरिमेंट सोया। करने की जरूरत नहीं है। सोया सोया सोया। हमारे पिछवाड़े पे करो। मुझे पता चलेगा बाद कैसे निकलेगा। अब लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ? इन्हीं से सहलवा लेता हूँ। ये पागल है, अरे तेरी दिमाग खराब। अबे तुम्हारे पिछवाड़े से सहलवा रहा था, अपना पिछवाड़ा। कौन करता है? कौन करता है ऐसे? हैं? एक लास्ट बार सहला दे और काम खत्म कर। चल जल्दी कर जल्दी। ये खुद मार रहे तो खुद नहीं मार सकते हो अपने पिछवाड़े से? बार बार सोना भी तो है ना, अपने खुद सहलाऊंगा तो मेरे को नींद नहीं आएगी। अब तू मुझे सुला दे बस। अब ये लास्ट चाहे पाद आए या ना आए, ठीक है? सुला दे मुझे सहला सहला के। सुलाने के लिए क्या लोरी गाऊं पाद वाली? ले ले मुंह पे रख लो मेरे। बेशरम आदमी। ये भैया हरकतें यहाँ मत करो मेरे सामने। सहला ना, मुझे मतलब एक्साइटमेंट चाहिए ना। तो बहुत जल्दी एक्साइटमेंट हो जाती है हर चीज में। एंटरटेनमेंट एंटरटेनमेंट चाहिए कि तुमको तभी तो सोना है। तभी तो नींद आएगी।
एंटरटेनमेंट भी चाहिए, नींद भी चाहिए, पता नहीं कैसे पागल आदमी। गलती हरकतें मत करो, बता रही हूँ, भेज दूंगी तुमको उठा के बाहर। तो नीचे वाले पे क्यों नहीं मार रही है फिर? तो ऐसे कौन करता है? तेरा घुटना लग रहा है, ये हटा इसको नीचे वाले से। अब तू नीचे वाले मार, ऊपर वाले हो तुम्हारा। तेज तेज नहीं मार रही है। ये तो ऐसे ऐसे क्यों कर रहे हो? ऐसे ऐसे ढंग से नहीं करवा सकते? हिलो मत। मारना सहला रही है। बीच बीच में एक इसमें भी मार दिया कर। हाँ मेरे एक आओ आओ। गंदी हरकतें कहीं ना, ये सब मत करो मेरे सामने। तेज मार रही है इसलिए आउच निकल रहा है ना। एक्टिंग करके दिखा रहे हो ज्यादा हीरोइनों वाली। आउच। बस करो, जल्दी निकालो ना मेरे से। बस कर दे और मारो। ये क्या कुत्ता की तरह टांग उठा रहे हो? ये करो से। अरे लग रही है ऐसे, तू मारो। हाँ निकल गया। आई लव यू सो मच। मेरे मुंह पे आया। आई लव यू सो मच जानू। इतनी खुशी मुझे। तुम यू आर फैंटास्टिक, मार्वलस, एकदम वेरी गुड, नाइस, सो मच, लव यू, वेरी वेरी लव यू। सुनो तो सही, क्या हो गया तुम्हें? नाक के बाल तो जल गए मेरे पाद की बदबू से। ना नींद खराब कर दी मेरी। अच्छा मैं तुम्हें चलाऊंगा, आ जाओ। तुम वो करा ना, मैं तुम्हें चलाऊंगा, आ जाओ। मुझे नहीं मारो। सुलाऊं नहीं? नहीं इतनी जोर से नहीं। तो कैसे सुलाऊं फिर? ऐसे आराम से। चल तू उधर मुंह करके सुनाऊं, आ जा। हाँ उधर मुंह कर ले। ज्यादा जोर से मत मान, मेरे को तो आराम से नींद आ जाती है। अरे मारो नहीं ना, कह रही हूँ ना। अबे क्या तमीज़ है? ऐसे बच्चे को नहीं सहलाते, थपकी मारते हैं, थपकी पिछवाड़े पे ही तो मारते हैं। बॉडी की गर्मी से और पाद निकल रहे हैं। मेरे मारने से तुम्हारे पास कैसे निकल आ सकते हैं? ऐसा ना ट्रांसफर हो जाता है। I know, ये ट्रांसफर। नींद आई? आ रही है। अरे यार इतनी जोर से कौन मारता है? अगर मैं तेरे को सुलाता रहूंगा तो फिर मेरे को नींद कैसे आएगी? दोनों एक दूसरे के मारते। मस्त प्लान है ना? देख मैं बताऊं, मैं ऐसे सो जाता हूँ, तू ऐसे सो जा। मुझे तो बिना मारे नींद आ जाएगी यार। पहले तू मेरे एक मार, फिर तू एक मेरे मार, ऐसा करके नींद आएगी। मार। फिर से पाद। मेरा पाद तेरी मशीन में तो नहीं चला गया? ना तुम अब जाओ यहाँ से। क्यों? जाओ उस रूम में सो जा करके, मुझे सोना दो। अब नहीं मैं बात कर रही तुमसे। मेरे को तो और पाद निकालना है। तुम्हें पौधा निकाल लो, सिलेंडर ले लो, खाली पड़ा है उसमें बैठे जा करके। अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी। पागल आदमी। नहीं मान नहीं रहे हो ना, बस मान। अब तो निकल गया ना तुम्हारे पास, अब क्या है? आधी बाजी को जीतना हमें आता है, आता है। मेरे को नहीं आ रहा यार, मेरा नहीं आ रहा। आता है आता कर रहे हो, मेरा नहीं आ रहा, मुझे नहीं आ रहा। मेरे हजम हो गए राजमा। तुम अपने निकाल लो, तुम अपना निकाल तेरे लो। हजम हो गए राजमा? क्या बात है, राजमा चावल। चलो तो इसी बात पे गुड नाइट तो कर दो।
अरे पड़ जाएगी। अब लात बता दी, तुम बहुत ज्यादा दिमाग खराब कर रहे हो। अब जब सोने वीडियो नहीं में है। एंड कर रहा हूँ, बाय बाय बोल रहा हूँ, तब तुम कह रही हो कि मैं मार दूंगी। एंड कर रहा हूँ, तुम भी बाय बाय कर दो, सब्सक्राइब करने के लिए बोल दो। प्रैंक कर रहा था, बाद नहीं आ रहा। I got broads in Atlanta. प्रैंक कौन बाहे तो मानने की नहीं हो रही है, ठीक है, मानने की नहीं हो रही, प्रैंक कर रहा है। तो व्यूअर, ये मेरा हक है कि मैं बीवी पे प्रैंक कर सकता हूँ। हाँ ठीक आ रही है, आई नहीं रही, चलो बाय कर देता हूँ फिर। अरे यार आई गई। ओए, तुम्हारे पास आते कभी तो चीख आती, तुमको परेशानी क्या है? तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे नेक्स्ट प्रैंक में, बाय बाय। कमेंट करके जरूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा, मस्त वाला फाटिंग प्रैंक किया है कि नहीं किया, याद नहीं आ रहा, सहला दो, मस्त डायलॉग है। तो चलो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में, बाय बाय। बात बहुत भारी पड़ गया।